रितिका, कृपया अपना फ़ोन उठाएं, कोई आपको दिल से याद कर रहा है। रितिका, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाइएगा, कोई आपको दिल से याद करता है, कृपया अपना फ़ोन उठा लें। रितिका मेरी जान, आई लव यू, प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। रितिका, प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसा लगा आपको रिंगटोन? अपने नाम का रिंगटोन बनवाने के लिए जल्दी से मेरे साथ आप रब्ता कर सकते हैं व्हाट्सएप पर, जैसे कि रितिका नाम का रिंगटोन था।